हाँ तो गाइस 1000 सब्सक्राइबर करने का था डे हमारा 2, तो हम निशान लगा देते हैं और फिर चल दिए नीचे आकर हम चल दिए बाहर की तरफ। बाहर आकर देखा कि तालिब खड़ा था, फिर तालिब भी मेरे संग चलने लग गया। आगे चलकर देखा कि यहाँ झूला लग रहा था, देखिए झूला। फिर हम झूले के थोड़े नजदीक आ गए। कुछ देर बाद वो झूलता हुआ देखा, फिर चल दिए घर की तरफ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए लाइक करें।